मित्रों, ये अरडूसी के पत्ते हैं। भयंकर से भयंकर सर्दी, खांसी, कफ का इलाज करने वाला। करना क्या है, रात को 3 से 4 पत्ते लेंगे, 1 गिलास पानी में गर्म करेंगे, उसमें पत्ते डाल देंगे। पानी उबल के आधा हो जाए तो गुनगुना पानी पी जाना है। 3 दिन लगातार करेंगे, देखेंगे शरीर में से कफ गला गला करके निकाल देगा। सर्दी खांसी कैसी भी हो सब दूर कर देगा। बहुत ज़बरदस्त प्रयोग है ये, करके देखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।